ଆସିଗଲା चलो गुड मॉर्निंग टाइम 8:30 आम होटेल बाहर कल जो आप लास्ट ब्लॉग रे देखिले आम एक्चुअली भाभी 6टा जगह कवर कर लगी 6टा जगह कवर कर पार्लुनि आज तो आम जाऊँ गत काल जहाँ थिला कवर करने से जीवु कॉफी गार्डन जीवु आ गोटे वाटरफॉल से तापर आज जो तक सर्ट लिस्ट करूँ से लिस्ट तक आज फास्ट आम आम ब्रेकफास्ट नहीं जीवु काली जो लास्ट ब्लॉग रे आप देखी से भाईना को पचारूँ जाडू पकोड़ा आनी कौटी भल मिलूँ बोली से कहते ये सब जो मैंने सब स्टल पकड़ बिकुन समस्ते भल करती बोली देखिए ब्रेकफास्ट कर दी आज गोटे दिन होल बुलिया ब्रेकफास्ट आम ए पहुँच जाइए होटेल राजी एक्सटेंशन भाईना भल चकुड़ी करुले मो लगी मुझे बरा आलुचप पूरी आउ सिंगड़ा गुगुल तार सफा कर सारा खाई सारा सब नहीं मर ना दरकार नहीं लुण भाउज आमर सीम भाई पूरा मिक्स भाई कम Odisha पत्थर पत्थर काढ़
मैं से ऊपर आम आसलु एत ट्रेकिंग पर भाईना आमर कले 100 मीटर भाग तो कले पूरा पाखरे आसिक ये पहुँचलु कौ झरणा एटा पंगाली पंगाली झरणा एटा भाई तुमको जगह केमती लगला भाई तुमको जगह केमती लगला कुआ तुमको वहां केमती लगला बहुत कष्ट लागले जगह केबे भी आसीबनी तुमको अच्छी लगला नहीं बहुत भलो लागला तुमको केमती लगला मते भल लागला जे एनर्जी ड्रिंक करी के आस्ते पी पी जीवा पुडी पी पी ताले बेसेस तो बोली एक्चुअली तो समस्त जानते कि वाटरफॉल गुड़ा रुहे से पहाड़ एरिया रुहे माने ये किंतु आम जो एवं जाइलु पंगाली वाटरफॉल कि पांगाली वाटरफॉल से जाए जाना से बहुत कोर एरिया था माने आम गलु ऊपर पहाड़ माने वाटरफॉल देखा आपन पूरा पहाड़ तलू जावाक पड़ो गोटे कि दीटा माने से आमर जड़े से लोकल तो जड़े भाई थे से आम देखिए आम सारे गले गाइड हिसाब से गोटे गले से कहले 100 मीटर गले से तो बुली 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 पूरा तलक जीव तले वाटरफॉल देखिए बाकी 1.5 किलोमीटर हाँ 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर आराम से जो मैंने भाई आसुच सांगरे पानी बोतल कि हाई कैफिन खिया कौन गोटे एनर्जी ड्रिंक नहीं आसो हाईली रिकमेंड यहाँ रहा आराम से आस्ते आस्ते बस बस आसो हाँ नाई ओआरएस हेल्ले भी तुम पानी केते टाइम पीकी जीव तल आई माने रोड भी माने रास्ता तो ठीक से नहीं से माटी रे काटिकी पाहुच बनाई हेल्ले भी से नुहे वर्षा दिन तो से पाद खस कंपलसरी गोड़े
ଏ 10 ପଲାରେ ବି ଯୋଉଟା ଖାଇବୁ ଯେମିତି ନାଇଁ ପତ୍ରରେ ଦେବେ ଡ୍ରୋନ୍ ସଟ୍ଟା କେମିତି ଲାଗିଲା ମୋତେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ ନିହାତି ଜଣାଇବେ। କଫି ଗାର୍ଡ଼େନ୍ ବୁଲି ସାରିଲା ପରେ ଆମେ କାଲି ରାତିରେ ଯେଉଁଠୁ ଖାଇବା ନେଇଥିଲୁ ହୋଟେଲ୍ ହଲ୍ ଭିଉ ସେଇ ମହାପାତ୍ର ବୋଧେ ସେଇଠି ଆସିକି ମୋର ଆଜି ମୁଁ ନେଇଛି ପଖାଳକୁ ମଟନ୍। ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ମହାପାତ୍ର ବାବୁ, ସେଇ ମହାପାତ୍ର ଆମର। ଆଉ ଆମର ମୋର ତ ମୁଁ ବି ଜାଣିଛି ମୁଁ ପଖାଳକୁ ମଟନ୍, ମାଇଙ୍କର ହେଉଛି ପଖାଳ ମାଛ ଭଜା, ଦୁଦୁ ଭାଉଜଙ୍କର ହେଉଛି ଚିକେନ୍ ଦମ୍ ବିରିୟାନୀ, ଆଉ ଆମ ହିରୋଙ୍କର ହେଉଛି ମଟନ୍ ବିରିୟାନୀ ଆସିବ ଆଉ। এটা एक्चुअली এটা गुगल मैप्रे देखा लभर्स पॉइंट कि आम गुगल मैप जो बाट बतला से पूरा भूल बाट ये गोटे कार ही आसबनी से पट को जापटे आसवाक पड़ो। अच्छी बाट अच्छी
এই জায়গা না ভাই লভର୍স পয়েন্ট কোন ভাই এই জায়গাটা না কোন হ্যাঁ যদুবাটা ডডুবাটা আর এটা লভর্স পয়েন্ট কোন কହୁଛନ୍ତି ডডুবাটা কিন্তু ଭଲ ନାଟା ଭଲ ନା କହିବେ ନା ଆଉ ନାଟା ପାଇଁ ପ୍ରଶଂସ କରିବ ଝରଣା ପାଣି ଡଡୁବାଟା ଏଇଟା ଡଡୁବାଟା ଝରଣା ଏଇଟା ସାଙ୍ଗମାନେ ଆପଣ ଦେଖିଲେ ଆମର ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ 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 ଧନ୍ୟବାଦ। ଆଉ କାଲି ଆମେ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଲା ବେଳକୁ ହେଇଗଲା ରାତି 10:30। ଆମେ ଜଲ୍ଦି ଆମେ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଥାନ୍ତୁ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ବାଲିଗୁଡ଼ାରେ ଆମର ଜଣେ ରିଲେଟିଭ୍ ଘର ଟିକେ ବାଜିଲୁ। ତାପରେ ଆସିଲା ବେଳକୁ 10:15ରେ ଆମର ଡିନର୍ଟା ସାରିକି ଆସିଲୁ, ସେଥିଲାଗି ପହଞ୍ଚୁ ଲେଟ୍ ହେଲା। ସେ ଯାହା ବି ହଉ ଟ୍ରିପ୍ଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଥିଲା। ଆଉ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ଭଲରେ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିବି ଗଲୁ। ତା ସବୁ ଜାଗା ବୁଲିବୁ ବୋଲି ଆମେ ପ୍ଲାନିଂ କରିଥିଲୁ। ଆପଣଙ୍କ ଯେଉଁ ଲାଷ୍ଟ ବ୍ଲଗ୍ ଯେଉଁ ଦେଖେଇଥିଲି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଲିଷ୍ଟ ଗୋଟେ, ତ ସେଇ ଲିଷ୍ଟ ଅନୁସାରେ ଆମେ ସବୁ ଜାଗା ଅଲମୋଷ୍ଟ ବୁଲିଗଲୁ। କେବଳ ହିଲ୍ ଭ୍ୟୁ ଟପ୍ ଭ୍ୟୁ ପଏଣ୍ଟ ଏଇ ଦୁଇଟା ଆମେ ପାହାଡ଼ ଉଚ୍ଚ ଏଇ ଯେଉଁ ଲିଷ୍ଟଟା ମୁଁ କରିଥିଲି ଡିଟେଲ୍ସ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓଟେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କରିକି ଦେବି। କେଉଁ ଜାଗାକୁ କେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କୁ ଗଲେ ବେଟର୍ ହେଇପାରିବ। ପୁଣି ଥରେ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ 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 ଧନ୍ୟବାଦ। এই ভিডিওটা আপনারা লাস্টে ଦେଖିଥିବାରୁ। ଦେଖା ଆପଣ ଥରେ ଆଉ ଗୋଟେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ। ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରହିଲି, ନମସ୍କାର। ये वाला महान व्यक्ति कुल्लू गुगु चुलबुल पांडे। ये वाला हमारे गुगु चुलबुल पांडे याद मोकर चुलबुल पांडे ओ पांडे चुलबुल बंदे आई चुलबुल पांडे से कहते ब्लॉग आसने बोली चुलबुल पांडे।